नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शुभांगी पांडे और आप देख रहे हैं आमने सामने न्यूज। लखनऊ के चिड़ियाघर में वन मंत्री दारा सिंह पहुंचे, जहां उन्होंने चिड़ियाघर को सौगात देते हुए शेर और तेंदुए के 2 बाड़ों का उद्घाटन किया। चिड़ियाघर में शेर और तेंदुए के 2 बाड़ों का उद्घाटन वन मंत्री दारा सिंह द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम में वन मंत्री के साथ साथ PCCF वाइल्ड लाइफ सुनील पांडे, चिड़ियाघर के डायरेक्टर RK सिंह और डिप्टी डायरेक्टर उत्कर्ष शुक्ला मौजूद रहे। खास बात यह है कि बब्बर शेर और तेंदुओं के बाड़ों के लिए लखनऊ के चिड़ियाघर में जगह मिल गई है। और आज इसमें कई बाड़ों का उद्घाटन हुआ। आज जो है शेर के बाड़ों का उद्घाटन हुआ है। आप इसके सामने अभी लेपर्ड के बाड़ों का उद्घाटन हुआ है। और आज ही जो हॉस्पिटल में लेपर्ड से आज रिलीज हुई आपके सामने दिखे हैं। और इसके साथ साथ जीपीए का आइडियल जू बनाने के लिए बराबर इसमें काम हो रहा है। और मैं यहाँ के सारे कर्मचारियों को, डायरेक्टर से सबको बधाई दूंगा कि जो यहाँ की इनकम से और के अलग के वजह में जो इनकम यहाँ से आता था, उसी में से पैसा बचा करके जो जरूरत के खर्चे को निकाल करके उसी पैसे से बाड़े का निर्माण किया गया है। फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए आमने सामने न्यूज।